यह लड़का यहाँ पर पानी पीने आता है, तभी इस पानी से किसी इंसान का हाथ बाहर आ जाता है। जब यह लड़का इस हाथ को छूता है तो यह हाथ इस पानी के अंदर चला जाता है। यह देखकर लड़का डर जाता है और अपने दोस्तों को बुलाकर लाता है। और जब इनमें से यह लड़का पानी में हाथ डालकर देखता है तो कोई इसके हाथ को पकड़ लेता है और इस पानी के अंदर खींचने लगता है, लेकिन यह लड़का जैसे तैसे करके अपने हाथ को छुरा लेता है। फिर ये लोग एक रस्सी में खाने का सामान बांधकर इस पानी के अंदर डाल देते हैं, लेकिन लास्ट में इस पानी के अंदर से कुछ ऐसा चीज निकलता है जिसे देखने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा तू बहुत दुखी रहता है, पैसे की कमी है। फिक्र मत कर, बाबा ने सुन ली तेरी पुकार। तू बस बाबा को फॉलो कर और वीडियो को 10 लोगों को भेज, रात तक खुशखबरी मिलेगी। दोस्तों, जब यह लोग रस्सी को खींचते हैं तो पानी से किसी का सर निकलता है। इसे देखने के बाद ये लोग डर के मारे भाग